नमः शिवाय मंगलवार के दिन आने वाले प्रदोष व्रत को मंगल प्रदोष या प्रदोष कहते हैं इसकी कथा इस प्रकार है एक एक नगर में वृद्धा रहती थी उसका एक ही पुत्र था वृद्धा की हनुमान जी पर गहरी आस्था थी वह प्रत्येक मंगलवार को नियम पूर्वक व्रत रखकर हनुमान जी की आराधना करती थी एक बार हनुमान जी ने उसकी श्रद्धा की परीक्षा लेने की सोची हनुमान जी साधु का वेश धारण कर वृद्धा के घर गए और पुकारने लगे हे कोई हनुमान भक्त जो हमारी इच्छा पूर्ण करे पुकार सुन वृद्धा बाहर आई और बोली आज्ञा महाराज हनुमान बोले मैं भूखा हूँ भोजन करूँगा तो थोड़ी जमीन लिप दे वृद्धा दुविधा में पड़ गई अंततः हाथ जोड़कर बोली महाराज लिपने और मिट्टी खोदने के अतिरिक्त आप कोई दूसरी आज्ञा दे मैं अवश्य पूर्ण करूँगी साधु ने तीन बार प्रतिज्ञा कराने के बात कहा तू अपने बेटे को बुला मैं उसकी पीठ पर आग जलाकर भोजन बनाऊंगा यह सुनकर वृद्धा घबरा गई परंतु वह प्रतिज्ञाबद्ध थी उसने अपने पुत्र को बुलाकर साधु के सुपुर्द कर दिया वेशधारी साधु हनुमान जी ने वृद्धा के हाथों से ही उसके पुत्र को पेट के बल्ब लिटवाया और उसकी पीठ पर आग जलवाई आग जलाकर दुखी मन से वृद्धा अपने घर में चली गई इधर भोजन बनाकर साधु ने वृद्धा को बुलाकर कहा तुम अपने पुत्र को पुकारो ताकि वह भी आकर भोग लगा ले इस पर वृद्धा बोली उसका नाम लेकर मुझे और कष्ट न पहुंचाओ लेकिन जब साधु महाराज नहीं माने तो वृद्धा ने अपने पुत्रों को आवाज़ लगाई अपने पुत्रों को जीवित देख वृद्धा को बहुत आश्चर्य हुआ और वह साधु के चरणों में गिर पड़ी हनुमान जी अपने वास्तविक रूप में प्रकट हुए और वृद्धा को भक्ति का आशीर्वाद दिया तो बोलो बजरंग बली की जय हर हर महादेव ओम नमः शिवाय श्री शिव चालीसा दोहा जय गणेश गिरिजा सुवन मंगल मूल सुजान कहत अयोध्या दास तुम देव अभय वरदान चौपाई जय गिरिजापति दीन दयाला सदा करत संतम प्रतिपाला भाल चंद्रमा सोहत निके कानन कुंडल नागव निके अंग और गंगा बहाए मुंड माल तन शार लगाए वस्त्र खाल बागंबर सोहे छवि को देखी नाग मुहे मैना मातु की है दुलारी वा मंगल सोहत छवि न्यारी कर त्रिशूल सोहत छवि भारी करत सदा शत्रुन शैकारी नंदी गणेश सोहे तह कैसे सागर मध्य कमल है जैसे कार्तिक श्याम और गंदराऊ या छवि को कही जात न काऊ देवन जब ही जाए पुकारा तभी दुख प्रभु आप निवारा किया उपद्रव तारक भारी देवन सब मिली तुम ही जोहारी तुरत क्षणानंद आप पठायु लवनिमेश मह मारी गिरायु आप जलंधर सहारा सुयश तुम्हारा विदित समसारा त्रिपुरा सुर मसन युद्ध मचाई तभी कृपा कर लीन बचाई किया तभी भागीरथ भारी पुर प्रतिज्ञा पुरारी दानिन मह तुम सहु कोण नहीं सेवक स्तुति करत सदाही वेद माही महिमा तब गाई अखत अनादि भेद न पाई प्रगति उदति मंथन में ज्वाला जरत सुरासुर बहे विहाला, किन्ह दया तह करी सहाय नीलकंठ तब नाम कहाई, पूजन रामचंद्र जब किन्हा जीत के लंक विभीषण दिन्हा सहस कमल में हो रहे धारी किन्न परीक्षा तभी पुरारी एक कमल प्रभु राखीव जोई कमल नयन पूजन चह सोई कठिन भक्ति देखी प्रभु शंकर भय प्रसन्न इच्छित वर जय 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 अनंत अविनाशी करत कृपा सबके घटवाशी दुष्ट सकल नीत मोहि सतावे भ्रमत रहो मोहि चैन न आवे त्राही त्राही में नाथ पुकारो यह अवसर मोहि आन उबारो ले त्रिशूल शत्रुन को मारो संकट ते मोहि आन उबारो माता पिता भ्राता सब होई संकट में पूछत नहीं कोई स्वामी एक है आस तुम्हारी आय हरू मम संकट भारी धन निर्धन को देत सदा ही जो कोई जाचे सो फल पाही अस्तुति के ही विधि करे तुम्हारी सम्मू नाथ अब चुख हमारे शंकर हो संकट के नाशन मंगल कारण विघ्न विनाशन योगी यति मुनि ध्यान लगावे शारद नारद शीश नवावे नमो नमो जय नमा शिवाय सु ब्रह्मादिक पार न पाए जो पाठ करे लाई ता पर होतह शंभु सहाय रिमिया जो कोई हो अधिकारी पाठ करे सो पावन हारी पुत्र होन की इच्छा कोई निश्चय शिव प्रसाद ते ही हो पंडित त्रयोदशी को लावे ध्यानपूर्वक होम करावे त्रयोदशी व्रत करे हमेशा तन नहीं ताके रहे क्लेशा धूप देव नैवेद्य चढ़ावे शंकर सम्मुख पाठ सुनावे जन्म जर्म के पाप नसावे अंत धाम शिवपुर में पावे कहे अयेत्या आज तुम्हारी जानी सकल दुख हो हमारी दोहा नेम ही पाठ करो चालीसा तुम मेरी मनोकामना पूर्ण करो जगदीशा मक्सरी छठी हेमंत ऋतु संव चौसठ जान स्तुति चालीसा शिव ही पूर्ण किन्हा कल्याण ओम नमः शिवाय जय श्री राम बजरंग बन दोहा निश्चय प्रेम ते विनय करे सम्मान तेहि के कारज सकल प्रभु सिद्ध करे हनुमान जय संत हितकारी सुनो लीजे प्रभु अरज हमारी जन के काज विलम ने कीजे आतुर दोरी महासुख दीजे जैसे कुदी सिंधु महिपारा सुरसा बदन पेठी विस्तारा आगे जाय लंकिनी रोका मारे हु लात सोर सुरलोका जय विभिषण को सुख दिन्हा सीता निर्खी परम पद लेना बाग उजारी सिंधु महाबोरा अति आतुर जम कातर तोरा अक्षय कुमार को मारी सहारा लूम लपेट लंग को जारा लाह समान लंग जरी गई जय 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 धुनी सुरपुर में भई अब विलम्ब के ही कारण स्वामी कृपा करहु उर अंतर्यामी जय जय लखन प्राण के दाता आतुर होए दुख करहु निपाता जय गिरधर जय जय सुखसागर सूर समूहम समृत भटनागर हों हनु हनु हनुमतहटीले हनु बैरिहि मरु कीले की गदा लेहे बैरिह मारो महाराज प्रभु दासुभारो ओंकार हूं कारा महाप्रभु धाओ बज्र गदा हनु विलम्न लाओ ओं रीम रीम रीं हनुमंत कपीसा होम हुम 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 हनु हरिऊा उर्षिषा सत्य होऊ पाए पायके राम रामदूत धरो जाय के जय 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 हनुमंत गाधा दुख पावत जन के ही अपराधा पूजा जब तप नहीं मचारा नहीं जानत हो दास तुम्हारा वन उपवन मग गिरी गृह माही तुमरे बल हम डरपत नाही पाय परो कर जे जोरी मनायो यही अवसर अब के ही गौरावो जय अजानी कुमार बलवंता शंकर सुवन वीर हनुमंता बदंग कराल काल कुल घात गालक राम सहाय सदा प्रतिपालक भूत प्रेत पिशाच निशाचर अग्नि बैताल काल मारी मर इन्हें मारू तो ही शपथ राम की राखो नाथ मर्याद नाम की जनक सुता हरिदास कहावो ताकि शपथ विलम न लाओ जय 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 धुनी हो तकाशा सुमिरत हो दुसह दुखनाशा चरण शरण कर जोरी मनायो यही अवसर अब के ही गौहराओ उठू, उठू उठू चलू तो ही राम दुहाई पाए परो कर जोरी मनाई ओम चम चम, चम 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 चपल चलता ओम हनु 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 हनुमंता हनु हनु ओम हम हम, हम हाँक देत चंचल ओम सम सम समी सम पराने खलदल अपने जन को तुरत उबारो सुमिरत होए आनंद हमारो यह बजरंग बाण ही मारे ताही कहो फिर कौन उबारे पाठ करे भजरंग बण को हनुमत रक्षा करे प्राण को यह भजरंग बण जो जापे ताते भूत प्रेत सब कापे धूप देय अरु जपे हमेशा ताके तन नहीं रहे क्लेशा दोहा तो प्रेम प्रतीति कपि बजे सदा धरे ऊर्धन तेहि के कारस सकल शुभ सिद्ध करे हनुमान इति श्री भजंग बान संपूर्ण जय श्री राम